सो हे गाइस, तो आपका स्वागत है मेरा आज के इस वीडियो में। और जैसा कि मैं आपको न्यू गैजेट्स की अनबॉक्सिंग करके दिखाता रहता हूँ, उसी प्रकार आज हम करने वाले हैं iPad Pro प्लस एप्पल का मैजिक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो मेरा नाम है भावेश सोनी, आप देख रहे हैं टेक्निकल मित्तल चैनल। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें iPad Pro की, तो iPad Pro में सबसे पहले ये पहली बात ये है कि ये कंप्यूटर नहीं है या लैपटॉप ना है, और लैपटॉप भी नहीं है। ये एक iPad है, लेकिन जो कंप्यूटर और पीसी जो होता है, कंप्यूटर हो जाए कंप्यूटर मतलब पीसी और लैपटॉप दोनों से बहुत ही फास्ट है। और इसमें जो डिस्प्ले दी गई है वो मोबाइल डिस्प्ले आती है उससे बहुत एडवांस है, एडवांस डिस्प्ले इसमें दी गई है। तो और ये जो पीसी है लैपटॉप से बहुत ही फास्टर है। इसी के साथ अगर हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे अगर इसके हम कैमरा के बारे में बात करें, तो कैमरा आपको इसमें कैमरा का प्रो सेटअप आपको मिल जाता है। इसमें पहला वाइड कैमरा और नीचे वाला जो सेकंड कैमरा है वो है अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको मिल जाता है। और इसी के साथ आपको इसमें मिल जाता है लिडार का स्कैन। तो गाइस, तो इसमें लीडर का स्कैनर तो मिल ही जाता है। इसी के साथ आपको इसमें मिल जाता है बहुत ही बेस्ट, मतलब वर्ल्ड का बेस्ट एआर iPad Pro में आपको मिल जाता है। वर्ल्ड का बेस्ट एआर मतलब यार बहुत ही खूब बात हो गई। इसी के साथ आप इसमें गेमिंग खूब कर सकते हैं, गेमिंग जितनी मन चाहे उतनी कर सकते हैं, और गेमिंग बहुत ही स्मूथ चलती है इस iPad Pro में। और अगर हम इसी के साथ बात करें इसके आगे, तो इसके आगे हमारे पास है एप्पल का न्यू मैजिक कीबोर्ड। तो एप्पल का न्यू मैजिक कीबोर्ड के बारे में बात करें, तो जो एप्पल का न्यू मैजिक कीबोर्ड है, इसमें आपको कीबोर्ड में बैकलाइट भी मिल जाती है। और इसी के साथ अब की बार कीबोर्ड में कुछ चेंजेस आया, वो है कीबोर्ड के साथ साथ आपको ट्रैक पैड भी मिल जाता है, और ट्रैक पैड के साथ आपको कर्सर भी मिलता है iPad में चलाने के लिए। तो बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी मिल जाती है। ये जो दोस्तों iPad है, वो iPad ऑल एवरीथिंग जो सभी लोग जो है ना, इसी के लिए ये परफेक्ट है। एक बात से देखी जाए, लैपटॉप तो नहीं है, ना ही पीसी है, लेकिन जो iPad है वो बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी वाला है। लेकिन जो कुछ काम है वो लैपटॉप या पीसी में करने था, वो तो लैपटॉप या पीसी में ही होंगे। लेकिन जो ये iPad है वो बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ है। और जो ये iPad है वो बहुत ही मतलब ऑल ओवर ने जो ये बहुत ही लव किया है। इसी के साथ इसमें आपको मिल जाता है USB-C का पोर्ट, फेस आईडी भी मिल जाती है आपको। और आपको इसमें मिल जाती है LTE की कनेक्टिविटी भी आपको मिल जाती है। इसमें मिल जाती है लिक्विड रेटिना डिस्प्ले, और वो भी 5.9 mm थीन। और इसी के साथ आपको इसमें मिल जाता है 4 स्पीकर ऑडियो का सेटअप मिल जाता है इसमें आपको। और आगे अरे यार क्या बताऊँ मैं आपको इसमें मिल जाती है 1 TB की स्टोरेज के साथ आपके पास ये iPad Pro आ जाता है। तो ये बहुत ही अच्छी सी और बहुत ही अच्छी बात हुई मेरे हिसाब से। मैं बहुत ही अच्छी मानता हूँ, क्योंकि स्टोरेज ज़्यादा होना तो हम कुछ भी काम कर सकते हैं। तो 1 TB की स्टोरेज के साथ ये आपके पास आ जाता है। और इसी के साथ आपको iPad Pro में पेन प्रो मिल जाती है। आपको एप्पल की पेन मिल जाती है, बहुत ही अच्छी सी पेन। और ये जो है ना, इसकी ये मैग्नेट से ही टच हो जाती है, iPad से एप्पल से टच हो जाती है। और इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ही प्रीमियम है। और वो आप जिस भी प्रकार से चाहे इसमें टेक्स्ट लिख सकते हैं, नॉर्मली कोई ड्राइंग वगैरह कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा सा लगा मुझे ये इसका पेन का सेटअप भी। तो
तो दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।